हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कोचिंग एडवाइजर। तो जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं, इस चैनल पे मैं आपके लिए एक छोटी सी वीडियो लेके आता हूं जिसमें आपका एक छोटे से क्वेश्चन से आपका पूरा का पूरा टॉपिक क्लियर हो जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं एनिमल्स की। तो एनिमल्स को हम दो भागों में बांट सकते हैं, वर्टिब्रेट और इनवर्टिब्रेट। वर्टिब्रेट की बात करें दोस्तों, तो जिसमें बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, हमारे वर्टिब्रेट कहलाते हैं। और जिनमें रीढ़ की हड्डी ना पाई जाए उन्हें इनवर्टिब्रेट कहते हैं। तो टाइप्स ऑफ वर्टिब्रेट की हम आज बात करते हैं दोस्तों। तो इसमें हमारा फिशेज आता है, एम्फीबियंस आता है, रेप्टाइल आता है, एविस आता है और मैमल्स आता है। तो आप मेरे को कमेंट करके बताइए जो बैट होगा यानी जो चमगादड़ होगा वो किस पार्ट में आएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए। थैंक यू।